मैं जंगल के बीच एक पुरानी उजड़ी हुई चक्की में खोज कर रहा था जब मैंने कुछ ऐसा सुना जिससे मेरे रोंगड़े खड़े हो गए। जैसे ही मैं धूल भरे ढहते कमरों से गुजर रहा था, मैंने अपने पदचापों की गूंज सुननी शुरू कर दी। मैं रुकता और कदमों की आवाजें भी रुक जाती। मैं फिर से चलना शुरू करता और वे पीछा करने लगते। मैंने मुड़कर देखा, लेकिन वहां कोई नहीं था। चक्की पूरी तरह से खाली थी। कदमों की आवाज जारी रही और यह आवाज लगभग बेताब होकर और भी जोरदार होती गई। मैं कमरों की भूल भुलैया में जल्दी जल्दी भाग रहा था, बाहर जाने का रास्ता ढूंढने की कोशिश कर रहा था, लेकिन हर मोड़ मुझे इमारत के अंदर और गहराई में ले जा रहा था। जब मैं अंततः बाहर खुली हवा में आया तो कदमों की आवाज तुरंत बंद हो गई। मैंने पीछे मुड़कर देखा, लेकिन वहां कोई नहीं था। उस दिन के बारे में सोचते ही मैं आज भी अपने दिमाग में उन कदमों की आवाज गूंजते हुए सुन सकता हूँ।